Look at you. Okay. सो स्टार्ट लाइक आई लिव इन न्यूयॉर्क. सो मैं नीचे घर पे कॉफ़ी पीने के लिए नीचे गया था बांस नोबर में. सो मैंने 10 बुक देखी. सो आउट ऑफ द 10 बुक एवरी बुक वॉज समथिंग अबाउट द पीस, समथिंग अबाउट द योगा, समथिंग अबाउट वट एवर. सो जितनी भी टॉप सेलर बुक थी वो सब पीस के बारे में थी. एंड माई फाइनेंशियल बैकग्राउंड है जो फाइनेंस का है. सो मैंने उसमें देखा तो वेपन्स की कंपनी बढ़ रही है, फार्मास्यूटिकल की कंपनी बढ़ रही है, हवाई जहाज जो बिके जा रहे हैं वो बढ़ रही है. तो ये दिस टू इज़ नॉट बैलेंसिंग अप. सो आई थॉट देयर इज समथिंग मिसिंग समवेयर. एंड देन आई कॉल माय फ्रेंड कैथरीन किंग. वी फिगर दिस आउट. इट्स लाइक ओके व्हाट वी हैव इन माइंड. एंड देन शी एक्सप्लेन मी लाइक यू नो दैट्स व्हाट हैपनिंग इन सीरिया, वी गॉट टू डू समथिंग अबाउट इट. दैट्स हाउ द प्लान केम आउट. या For the Sanjay Dutt is my like older brother, as I said, my mota bhai. So then everything happened. I told him, and I gave him surprise. And he's like, "What the hell, man? You did a really great job." And he's like, "And that's the time the cancer thing happened." So he's like, "You know, I'm gonna do the campaigning for cancer. The same time, we'll just run this show. We're gonna do it in like 2nd October. So Gandhi Ji ke birthday pe." He already played Gandhi roles in Munna by MBBS. So like this is all matching up. Whatever you needed, you tell me, I'll be there. I'm running this project up. Then I came to India and I was in Ahmedabad and he's like, oh, I want to do the poster thing. He's like, don't worry about it, main aa raha hu. So he came all the way over there and you know, it started from there. Do you think, I heard you talking to someone saying money is not important. Yeah. Yeah. Yes. Yes. Peace. Yes. Of course, 1001%, because you know every day whatever you do, you're gonna earn out of it. But something 5%, 2%, whatever you wanna do, you gotta do it for the society and you know gotta give back to the country. And that's the reason I wanna do this. And I might gonna do a lot more. Maybe pollution ke baare mein karunga, environment ke baare mein karunga. Whatever I feel, whatever makes me happy, I'll just do it. And I definitely don't wanna do any commercial thing because commercial mein then. You know, the input comes and then you got to compromise and stuff. We don't want to do that. So that's the reason we did this. And the last one from my end, is there any planning of yours to do something in Bollywood? As you know, though the film doesn't come in that category of when you're getting a commercial output, you have made it as a human being. Yeah. Just to spread some peace, harmony. Like in Hong Kong, you know, as you know, Sanjay, Yeah. संजू ऑलवेज लाइक व्हेन आई गुरु सेट वो वैसे ही मेरे को बिठा देता है. आई कैन नॉट एक्ट, आई एम एन एक्टर, बट स्टिल लाइक ही पुट मींस. सो डेफिनेटली समथिंग ग्लोबली, समथिंग इज रिप्रेजेंटिंग द एंटायर वर्ल्ड. नो लास्ट नेम, नो कलर, नो रिलीजन, नथिंग. वन कम्युनिटी, समथिंग कम्स अप, आई विल डेफिनेटली डू इट फॉर श्योर. Because actually man, the baby said it. When the baby died, baby said it in the doctor lap. It's like I'm gonna tell God everything. He was so innocent. It's like Bhagwan ko bolne se sab kuch ho jata hai. And that's how he says like main Bhagwan ko bolunga. Yeah. Thank you. Oh. Thank you guys. Thank you Mumbai. Thank you for showing up. बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा क्योंकि हॉलीवुड में बहुत लोग प्रोफेशनल तरीके से काम करते हैं और यहाँ पर जैसे हमने हॉस्पिटल दिखाई है तो वहाँ की रियल हॉस्पिटल है वही दिखाई है और वहाँ पर जैसे एक पर्दा लगा हुआ है ये वो कुछ चेंज नहीं किया. वरना 90% फिल्मों में ये होता है कि आर्ट डायरेक्टर या जो भी होते हैं वो एकदम सजा देते हैं तो हॉस्पिटल भी ऐसा लगता है कि उधर जाके थोड़े दिन रह जाओ ऐसा वाला. लेकिन इसमें जो वहाँ पर हालात थे और जिस तरह से वो लोग सर्वाइव कर रहे थे उसी हिसाब से इसको शूट किया गया है. तो एक्सपीरियंस तो बहुत ही अच्छा रहा है और उम्मीद है कि इस तरह की हमें और स्टोरी मिलेगी और हम इसको बनाएंगे. मेरा आपसे सवाल, जब मैं साइरा इस बच्चे की बात करता हूँ सीरियस से पूरी दुनिया तक पहुँचाता है पैगाम जैसा कि हादसा हुआ जी और बच्चा दुनिया से गया,
इतना टाइम, जब मैं आपकी बात करता हूँ तो और ड्यू रिस्पेक्ट, क्योंकि आपने बहुत कमाल का काम किया है जहाँ कमर्शियल एस्पेक्ट नहीं है जी, तो रिलीज नहीं हो रही है, नहीं आने वाला जी जी, आपने एक इंसानी रूप रखा है कि भाई शांति हो अमन जी जी, क्या खास वजह थी इसी सब्जेक्ट को चुनने की, क्योंकि ये हादसा बहुत पहले हो चुका है, इतना वक्त क्यों? क्योंकि तभी लाइक मैं भूज में बिजी था और बाकी सारी चीज़ें भी कर रहा था, तो हम जब भी कोई इस तरह की स्टोरी देखते हैं तो हम उसको कटिंग रख लेते हैं कि जब भी वक्त मिलेगा या मौका मिलेगा तो बनाएंगे। दूसरा, इसको जय भाई ने मुझे शुरू से ही बोला था कि इसको नॉन कमर्शियल रखना है, तो जब आप नॉन कमर्शियल रखते हो ना तो उस चीज़ करने का बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि आपको अपने फंड लगा के वो चीज़ बनानी है और लोगों को फ्री में दिखानी है। तो हम वो इंतज़ाम कर रहे थे थोड़ा कि हमारा हो जाए कि हम इसको ठीक से लोगों तक पहुंचा सके और YouTube पे फ्री में डाल सके। हालांकि बाद में हमें प्लेटफॉर्म ने काफ़ी बोला भी कि आप हमें भेज दो और हम इसको दिखाएंगे, लेकिन हमने कहा कि नहीं, इसे कोई अर्निंग करनी नहीं है, ये जो मैसेज है वो जाना चाहिए, क्योंकि ये जब बच्चे की तस्वीर छपी हुई थी तब काफ़ी मतलब लोग हिल गए थे, हाँ पूरी दुनिया में। मैं जब शख्सियत की बात करता हूँ वो अपनी अलग छवि के लिए जाने जाते हैं, और मैं ये भी मानता हूँ, सब ये मानते हैं, जब मैं मुन्ना भाई एमबीबीएस की बात करता हूँ या उनकी और फिल्म की बात करें, वास्तव की बात करें, उनकी फिल्में समाज में इम्पैक्ट छोड़ती हैं, गांधीगिरी लोगों ने चालू कर दी जी, क्या पॉसिबिलिटी है कि आप इसी तरह के किसी मार्मिक इंसानी जज्बे को लेकर संजय बहादुर का फिल्म बने? 100%, मैं तो उनके साथ काम करने के लिए हमेशा लालायित रहता हूँ, और भगवान ने चाहा तो अगर अच्छी स्टोरी आएगी तो मैं सर को फिर से बोलूँगा कि आप मेरे साथ काम करो, और मुझे बहुत खुशी होगी उनके साथ काम करने में। जब संजय जैसी शख्सियत जुड़ जाती है इस तरह के प्रोजेक्ट से, आपको लगता है कि बात बहुत दूर तक जाती है? 100% जब संजय सर इसके साथ जुड़ गए तो हमें भी बहुत खुशी हुई और हमें लगा कि हम राइट रास्ते पर चल रहे हैं, ऐसा नहीं है कि हम भी कुछ कर रहे हैं, लेकिन जब उन्होंने बोला कि मैं इसमें मतलब प्रेजेंट करने के लिए तैयार हूँ और आपको जो चाहिए पब्लिसिटी या जिस तरह से चाहिए मैं करने के लिए तैयार हूँ, तो हमें लगा कि हम सही है, तो बस उनका आशीर्वाद मिल गया, तो हमें बड़े भाई का और क्या चाहिए। आपको नहीं लगता कि इस तरह के सब्जेक्ट को जो आपने उठाया, बहुत ही सेंसिटिव सब्जेक्ट उठाया, फेस्टिवल में फिल्म को भेजना चाहिए? मुझे पता नहीं, आपने ऑलरेडी भेजा? हाँ भेजी, हमने दो जगह पे जीता हुआ है, नॉर्वे और प्राग में दो जगह मिला हुआ है, एक दो तीन फेस्टिवल में और भी भेजा हुआ है, जहाँ पे अभी शोइंग अमेरिका में दिखाई जा रही है। ये गूगल पे ही हम डाल देंगे फ्री में, क्योंकि दिल्ली के एक बहुत बड़े नेता है, उन्होंने बोला था कि अगर फिल्म को दिखाना है तो गूगल पे डाल दो, तो उन्होंने किसी और सेंस में बोला था, हमने सीरियस ले लिया, तो हमने गूगल पे ही डाल दिया। देखिए हमारा ऑलवेज मतलब काम यही होता है कि हम जो कहना चाहते हैं वो कहे, और उससे 99% लोगों का प्यार मिलता है, तो हमें इसमें भी उम्मीद है कि उनका प्यार मिलेगा और देखना पसंद करेंगे। थैंक यू। हाँ करा दीजिए, हाँ जी, हाँ जी, हाँ बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी मूवी लगी, और एक मैसेज है इसमें, वो बच्चे का दर्द देखा नहीं जा रहा था मुझसे, उसके आंखों के सामने उसकी फैमिली को किल कर देते हैं, बहुत दर्दनाक स्टोरी है उसकी, और फिल्म बहुत अच्छी लगी। काश अभिषेक सर ने प्रोड्यूस किया, ये हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं, भाई की तरह हैं, ये पिक्चर मुझे लगता है पूरी दुनिया में धमाल करेगी। थैंक यू सो मच, थैंक यू। मैसेज यही है, काश वो क्रिमिनल जो होते हैं जो उनको सबक मिलना चाहिए, एक इमोशन बच्चे का दर्द और वो नहीं देखा गया उनके। ओके थैंक यू। फिल्म की बात करते हैं, मुझे अभी बड़ा कोइंसिडेंस की बात है कि भी दो दिन पहले मेरे बेटे हैं, उन्होंने मुझसे कहा कि लोग डिप्रेशन में रहते हैं। किस बात का डिप्रेशन? कि उसने मुझसे बात नहीं की, उसने मुझसे ये नहीं कहा, मैंने कुछ ऑफर किया तो उसने मना कर दिया, डिप्रेशन में रहते हैं। कहता है सीरिया में एक एक साल लोग मेहनत करते हैं सिर्फ अगली रोटी खाने के लिए, अगली दिन रोटी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, खाना मिलेगा कि नहीं मिलेगा, हम कपड़े वापस पहन पाएंगे नहीं पहन पाएंगे, नए कपड़े कब पहन पाएंगे। उस दिन मुझे सीरिया की स्थिति के बारे में पता चला, तो कुछ तो ऊपर वाले का कनेक्ट है कि फिर सर का ऑफर मतलब इन्वाइट आया कि एक सीरिया पर एक फिल्म है। तो सीरिया में जो हमने देखा, इसके साथ भूखमरी, उसके साथ गरीबी, उसके साथ ज़िंदगी में, तो ये सीखने को मिलता है कि ज़िंदगी में डिप्रेशन अच्छा कारण हो तो डिप्रेस हो,
और ज़िंदगी में लड़के तो बाप बेटे का भी नहीं हुआ, भाई भाई का नहीं हुआ। एक ही तरीका है ज़िंदगी चलाने का, प्यार दोगे तो प्यार मिलेगा, नफ़रत दोगे नफ़रत मिलेगी, गोली चलाओगे गोली मिलेगी। तो हम सब का ये मोटो होना चाहिए जो पीस है, गांधी जयंती आने वाली है, कि सिर्फ मोहब्बत। मैं आप सामने खड़े हैं, अगर मैं आपको पत्थर मारूंगा आप क्या करोगे? आप गाली बकोगे या वापस पत्थर मारोगे? अगर मैं आपको फूल दूंगा तो आप मुझे फूल दोगे? तो यही दुनिया का पैगाम होना चाहिए, आप जो देंगे वही वापस लौटेगा, तो अच्छा देंगे तो अच्छा लौटेगा। इस फिल्म को बहुत बहुत प्रणाम, और बहुत बहुत मैसेज, बहुत बड़ा मैसेज है जो बहुत दूर तक जाना चाहिए। थैंक यू। बहुत अच्छा लगा मुझे मैसेज, मूवी बहुत अच्छी लगी, इट्स वेरी हार्ट टचिंग मूवी, और पब्लिक को बहुत अच्छा मैसेज जाता है, एंड आई एम श्योर सबको अच्छी लगेगी, बहुत अच्छी लगेगी। और मैं चाहूँगी कि बाकी लोग भी इस तरह की मूवीज़ ज़्यादा बनाएं, ताकि लोगों के अंदर इस चीज़ का अवेयरनेस आए कि लड़ाई झगड़ा और वॉर जैसी चीज़ें, टेररिज्म जैसी चीज़ें जो होती हैं, इस अच्छी नहीं है, और जितना हो सके प्यार मोहब्बत से रहना चाहिए, लड़ाई झगड़े से दूर रहना चाहिए, जिससे एक अपने पर्सनल फ़ायदे के लिए लोग जो ये सब करते हैं उसमें पब्लिक कितनी बुरी तरह से मारी जाती है, बच्चे मरते हैं, लोग मरते हैं, पूरी पूरी फैमिली ख़त्म हो जाती हैं, पूरा पूरा फ्यूचर बच्चों का ख़त्म हो जाता है, इट इज़ वेरी सैड। तो मैसेज बहुत अच्छा है, एंड आई होप कि लोग इसको देख के कुछ अच्छा इससे सीखें और कुछ अच्छा समझें इसको देख के, यही मैं कहना चाहूँगी। अदरवाइज अ वेरी नाइस मूवी जी। बहुत अच्छा लगा उन्हें देखे, बहुत अच्छा मैसेज दिया है उन्होंने, आई एम श्योर सबको पसंद आएगा, इट्स अ नाइस थिंग टू डू, वेरी नाइस थिंग। अभी तो मैं बता नहीं सकती, इट्स टू अर्ली टू से एनीथिंग, डेफिनेटली होगा तो आप लोगों को सबसे पहले पता चल ही जाएगा। थैंक यू, थैंक यू। शुरू हो गया, मतलब इट्स लाइक अमेजिंग, मुझे फिल्म बहुत अच्छी लगी, बहुत अच्छी लगी, मैं आई वाज लाइक शॉक, मैं उस ऐसा मुझे ऐसा फील हो रहा था मैं वहीं पहुंच गई। सच में वॉर होता है, कितना लॉस होता है लोगों का, मैं आई वाज वेरी लाइक बहुत दुखी थी फिल्म देखने के बाद, एंड इट इज़ अमेजिंग मूवी, अमेजिंग। मैं चाहती हूँ कि सभी लोग ये फिल्म को देखें और पता चले कि इस वॉर के लिए कितने लोगों को सफ़र होना पड़ता है। Well, today at this venue, I take immense pleasure, of course, coupled with honor and pride. When I say honor, it exhibits my ecstasy and delight ke Abhi Bhai ke saath musalsal mujhe kaam karne ka mauka mila hai, Abhishek and even Jay Patel. They are friends, brothers to me. And I'm so proud that they have come up with such a wonderful project, wonderful film. It is not just a film which one can just see it an illusionary image. मैं खुश हूं और फख्र महसूस कर रहा हूं कि एक ऐसे प्रोजेक्ट को हमने देखा, एक इतनी शानदार फिल्म को देखा जिसमें हम अपने ज़ाती जो हमारे एहसासात हैं, हमारे जो जज्बात हैं, उसको छुआ इस फिल्म ने। और मेरी तमाम दर्शकों से, तमाम लोगों से ये दरख्वास्त है कि प्लीज़ इस फिल्म को देखिएगा, ये 2 अक्टूबर को रिलीज़ हो रही है, जस्ट वॉच इट एंड सेल्फ एनालिसिस कीजिए कि हम कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं। आई विश देम ऑल द वेरी बेस्ट फॉर देयर सक्सेस and my heartiest congratulations to the entire team. Thank you.